बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह। दोस्तों आ साढ़े कोई दरोख वा ग्राइंडर जिहा आ ड्रिल है आ दो ही खराब न तिन्ने खराब न चलदियां कोई नहीं। असी चेक करते हैं अज एक न पहले इस न बाकी मसला सब तो पहले असी तार लेने तार ला के चेक करते हैं चलदी या नहीं चलदी। हूँ असी इसका स्विच लाया स्विच ला के अगर चेक करते हैं बटन ऑन किया कोई नहीं ऑन हुई। हूँ असी खोलते हैं इसमें स्विच बाहर कढ़ लें स्विच असी निकाल दिता। खोलने तो पहले बिजली जी खत्म करनी है कट ऑफ कर देनी है प्लग कट लेना। पिछली साइड से पेच वो पहले खोलन दे पिछले ढक्कन उतार लवां ला दो चाहिए फिर आ ला दे उतार लवां दे तीन पेज ने वो असी खोलते हैं। असी खोल लेंगे असी उतार लिया। चेक करते हैं मीटर नाल असी चेक करते हैं मीटर असी कंटीन्यूटी तो कर लेंगे। मीटर साढ़े कंटीन्यूटी तो हो गया। सब तो पहले असी लीड चेक करते हैं। साड़ी दोस्तों एक तार जी बाहर निकल आई है बिच हम चेक करते हैं कितों निकली है। इस जी चेक करते हैं कितों निकली गई है। आ भी इसकी नंगी हो गई है रगड़ पे इस असी खोल लें पेच ने पेच साडा खुल गया बटन असी बाहर कढ़ते हैं। आ साइड असी उतार लें। तार यदि जी टुट गई है तार का जोड़ लाने लगे हैं। काबीना टांका ला रहे हैं लूजिंग ना रहे इसकी स्पार्क ना करे साडा काम पक्का हो जाए तो। दूसरी साइड तो इस काबीना ला देने। एक साइड तो साड़ी सोल्डरिंग हो गई है। सोल्डरिंग साड़ी मुकम्मल हो गई है। साड़ी तार इस साइड तो नंगी है नज़र आ गई नहीं इस साइड तो नंगी है उत्ते असी टेप ला दें। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪੇਚ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਉਹ ਲਾਉਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ।
पेच साडा लग गया, तार दी साडी फिटिंग भी हो गई है। हुण असीं उत्ते कवर लैंदे आं। एक साइड कवर बैठ गया, हम दूसरी साइड को बैठेंगे। हम 3 पेच असी ला लेने। छोटा पेच जेड़ा पिछे लगना, वड्डे जेड़े ने 2 अग्गा लगने न। पेच असी टाइट कर लेने। खुदा हाफिज़ दोस्तों, साडी ग्राइंडर ठीक